धमनी में, बजाए खून के है फौलाद। है ये मजबूर नहीं, भले मजदूर की है औलाद। गिरज़गी धमनी में, बजाए खून के है फौलाद। जो बुड़बक दिखलाना, इसे चाहे इसकी औकात, उसे दर्शन देता है इसके अंदर का जल्लाद। सब सरताजों के छू मंतर सर से ताज करेगा मालिक, यही एक हुक्म का इक्का, बाकी कच्चे सब नाबाद।